जब मेरा अब्यूज भी हुआ था, जब मेरे स्टेप डैड भी करे थे एंड मेरे रिश्तेदार में मामा, जिनको भी मैं मामा मानती थी वो सब, तो मुझे उस टाइम पे ऑब्वियसली समझ में नहीं आता था क्या हो रहा है बोल के. Welcome to your new episode of Wish I Knew That Before. I'm your host Amit Pandey, and here we bring on guests from different walks of life to discuss ideas, answer questions that can directly help a young adult navigate the journey of life a bit better. Our guest for today's show is a drummer, speaker, and an agent for social change. Her story is one of hardships, abuse, and violence, but also of grit, resilience, and hope. She was born in India's oldest and Mumbai's largest red light area, Kamatipura. Daughter of a sex worker, she had a rough childhood. Bouncing between NGOs and schools impeded her ability in pursuing her education in an orderly manner. She was marginalized, bullied in school, and often mocked by saying, "A whore's daughter will simply become a whore." Amidst all this, she found herself being sexually abused by her stepfather, not once, but several times. She often asked herself, "Why me? Why don't I have a normal life?" Despite having suffered from tremendous mental, emotional, and physical trauma, she grew up from being a timid, shy girl with low self-esteem into a confident and courageous young woman with Kranti's help. Kranti is an NGO that empowers girls from Mumbai's red light areas. Robin and Barney, founders of Kranti, were the first people ever to ask her what she wanted to do in her life. "Learning how to play drums," is what she replied. With a scholarship from Levine School of Music in Washington, D.C., she indeed made her dreams come true. Besides using her music for healing, she has been heavily vocal about her story and has traveled across the world, speaking on child sex abuse, rights of sex workers, on platforms like TED, Josh Talks, and many more. She dreams of starting a cafe in Kamatipura one day with her friends, where people like her have a way to express themselves creatively. So please help me in welcoming a true Kantikari, a girl who strongly believes that her background is not her weakness, in fact, her biggest strength. The brave, the bold, the courageous. Sheetal Jain. Yay! Welcome, Sheetal. Nice, well done. Welcome. बहुत ही बढ़िया बोले हो. Thank you so much. Thank you so much for giving me this opportunity. Sheetal, as I mentioned in the introduction itself, ki you had a rough childhood. You know, you started off in an area that a lot of people usually wo log consider karte ki bura hai, wahan pe jao mat. You know, ek certain notion society hold karke rakhti hai apne head mein. Tumhara childhood itna rough tha, you bounced from one school to another, one grade to another, and always education ka issue. And also, tumhari stepfather ka jab child sexual abuse ka hua, then ye sab ke beech mein, you know, ek टीनेज लड़की क्या चल रहा था उस समय पे दिमाग में और कैसे डील कर रहे थे ये सब से? Yeah, so as you mentioned, मैं कमाटीपुरा रेड लाइट एरिया से बिलोंग करती हूँ. तो वहाँ पे एक एरिया है जहाँ पे बार डांसर लोग रहते हैं. माय मदर वाज अ बार डांसर. तो जो भी वो एरिया में रहना, पहली बात तो जो मैं एरिया में थी वो एरिया से कभी बाहर नहीं गई थी. तो आई डिडंट नो कि इसके बाहर भी कोई दुनिया है बोल के, यही दुनिया है बोल के. बट जो मैं एरिया में थी मैं कंफर्टेबल थी. मुझे कोई ऐसा लगता नहीं था कि मैं कहाँ आ गई हूँ या क्या हो रहा है बोल के. बट आई यूज टू थिंक कि क्या हो रहा है, क्योंकि मेरी मम्मी साड़ी पहन के रेडी होती थी एंड देन टैक्सी में जाती थी एंड रात को लेट आती थी. तो आई वाज कहाँ जा रही है, मैं बोलती थी ऑफिस जा रही है, ऑफिस काम कर रही है. बट जब मैं विंडो के बाहर देखती थी तो लॉट ऑफ मैन वर स्टैंडिंग टैक्सी के बाहर या कहीं अंदर जाना. तो मुझे कुछ समझ में उस टाइम पे तो आता नहीं था क्या हो रहा है. बट टाइम के साथ साथ मम्मी स्टार्टेड शेयरिंग हर स्टोरी
कि वो कैसे मतलब ये एरिया में आई है, कैसे क्या हुआ है, तो मुझे कहीं ना कहीं ये अलर्ट हो गया था कि मम्मी लोग ये काम करती है और मुझे सेफ रखा है मम्मी ने. और जब मेरा अब्यूज भी हुआ था, जब मेरे स्टेप डैड भी कर रहे थे एंड मेरे रिश्तेदार में मामा, जिनको भी मैं मामा मानती थी वो सब, तो मुझे उस टाइम पे ऑब्वियसली समझ में नहीं आता था क्या हो रहा है बोल के. मेरा फर्स्ट अब्यूज ही मेरे स्टेप डैड ने किया था, तो उन्हीं से मेरा भाई बॉर्न हुआ है और उन्होंने मुझे अपना सरनेम दिया था. तो मैं अपने रियल डैड को डैड नहीं बुलाती थी और लेकिन मैं स्टेप डैड को बुलाती थी, तो वी हैड दैट रिलेशनशिप कि यही मेरे डैड है और सबके सामने प्यार दिखाना और मुझे केयर करना, तो वो दिखता था तो फिर मुझे लगता था यही डैड है और यही सब कुछ है. बट फर्स्ट टाइम जब मैं बोर्डिंग हॉस्टल में मुझे मम्मी ने डाला था जबलपुर के, तो वो मुझे डायरेक्ट मुंबई नहीं लेके आए थे, मेरे को होटल में लेके गए थे. तो उस रात को क्या हुआ आई डोंट रिमेम्बर, बट नेक्स्ट डे आई वाजंट वेयरिंग एनी क्लोथ. आई वाज लाइक 8 or 9 years की. बट कुछ समय के बाद अगेन दैट हैपेंड. घर पे मैं थी तो तभी उस टाइम पे मैं जगी हुई थी, तो नॉर्मली मैं प्रिटेंड करती कि मैं सो गई हूँ घर पे आए हैं तो कि टाइम हो चुका है सोने का. बट उस टाइम पे भी मैं प्रिटेंड कर रही थी कि मैं सो रही हूँ, बट वो आके मेरा सेक्सुअल अब्यूज करने लगे. आई स्टिल डोंट रिमेम्बर कि रेप था कि क्या था, बट आई रिमेम्बर कि देयर वाज लॉट ऑफ पेन. एंड फिर उसके बाद मैं प्रिटेंड कर रही थी कि मैं उठी नहीं हूँ और पापा को पता नहीं है कि मैं जगी हुई हूँ बोल के. एंड उन्होंने मुझे ऐसा लाइक जब उनका सब कुछ करके हो गया तो उन्होंने मुझे ऐसा बोला शीतल उठ कपड़े पहन ले. तो उस टाइम पे मैं एकदम शॉक हो गई कि लाइक ये किस तरीके का प्यार करने का तरीका है. लाइक मुझे इतना ज्यादा पेन हुआ, सबके सामने जब भी वो प्यार दिखाते तो मुझे कहीं पेन नहीं होता है बल्कि मैं जॉयफुल फील करती हूँ, बट इस टाइम पे मैं क्यों पेन इतना फील करी. एंड देन आई रियलाइज कि कुछ तो गलत है, अनकम्फर्टेबल बहुत ज्यादा फील हो रहा था. एंड देन नेक्स्ट डे व्हेन ही कॉल्ड मी शीतल इधर आ बोल के, तो आई जस्ट गेव हिम अ लुक कि ना मुझे अब पता है कि तुमने क्या किया है, मुझे तुम्हारे पास आना ही नहीं है. एंड उसके वजह से आई स्टार्टेड गेटिंग लाइक अलर्ट होने लगे कि कभी उनके साथ मैं अकेले कोई भी जगह में ना रहूं. एंड फिर ऐसे छोटे मोटे कभी कभी मतलब जो भी अब्यूज हुआ है अंकल से या मामा से कहीं से भी, तो कभी कभी मैं भाग लेती थी, कभी कभी मैं प्रिटेंड करती थी कि मैं सोई हुई, या कभी कभी मुझे समझ में नहीं आता था कि मैं क्या करूँ क्योंकि सब जान पहचान के ही थे, कोई अलग इंसान आके नहीं अब्यूज कर रहा था, तो मुझे समझ में भी नहीं आता था मुझे रिएक्ट क्या करना है. और मैं चुप रहती थी, किसी को शेयर नहीं करती थी ये सारी बातें क्योंकि मुझे पता ही नहीं था कि शेयर करना क्या है और इससे फैमिली में झगड़े हो गए या प्रॉब्लम हो गया, मिसअंडरस्टैंडिंग हो गया, और ये शेयर कैसे किया जाता है ये सारी चीज है वही नहीं समझ में आ रही थी. लास्ट में मेरा अब्यूज जब मैं 11 or 12 years की थी तब हुआ था, और इतने टाइम तक लगकर मैं खुद को बाबा ये भी दिलासा दे रही थी लाइक फ्रॉम दैट 12 साल की उम्र से लेके 17 इयर्स तक का मैं हमेशा खुद को यही बोल रही थी कि ये मेरे साथ हुआ नहीं है, ये एक सपना है. लाइक इवन आई यूज्ड टू चेक माय बॉडी कि ये कुछ नहीं हुआ है, सब बराबर है, कल के दिन शादी होगी तो हस्बैंड को पता नहीं चलेगा, कुछ नहीं होगा, किसी को नहीं पता चलेगा बोल के खुद को ही दिलासा देना. डिनाई करते रहती थी कि मैं ये चीज हुआ ही नहीं है मेरे साथ. बट जब मैं क्रांति में आई, सो क्रांति जो है वो आपने जैसे शेयर किया इट्स लाइक तो क्रांति बेसिकली सेक्स वर्कर के बच्चों के साथ काम करता है, मार्जिनलाइज गर्ल्स के साथ, टू बिकम एजेंट ऑफ सोशल चेंज. तो जब मैं वहाँ क्रांति में आई तो आफ्टर थेरेपी बहुत सारा आई टॉक अबाउट थेरेपी मोर लेटर लाइक कैसे ये सारी चीजें आई रियलाइज एंड कैसे मैंने लेट गो किया. तो ये मुझे बताओ कि जब ये चीज हो रहा था लाइक दिस इज यू नो मतलब जब सुनने में आता है कि जो लोग बोलते हैं ना कि किसी का रेप हुआ है, अब्यूज़ हुआ है, हम लोग को न्यूज़ में बहुत बार सुनाई देता है कि किसी और ने, यू नो, बट अ लॉट ऑफ प्लेसेस व्हाट आई हैव हर्ड कि कितने सारे ऐसे सेक्सुअल अब्यूज़ के केसेस होंगे जो शायद पता ही नहीं है किसी को, और उन्हीं के घर वालों ने या उन्हीं के किसी क्लोज रिश्तेदार ने किया. एंड इट बिकम्स सो टफ कि यू नो लाइक आपके साथ हुआ कुछ ऐसा एंड नेक्स्ट डे आपको उन्हीं के साथ बैठ के खाना खाना है, या सब लोग वो अंकल या कोई आए हैं, सबको सब लोग उनको रिस्पेक्ट दे रहे हैं, बट आप ही जानते हैं उनकी क्या ट्रू रियलिटी है. तो उस टाइम पे ये कैसे आपने मैनेज किया, जो आप बोल रहे हो कि डिनायल, ये कैसे दिमाग में आया कि नहीं मुझे डिनाई करना है, मैं किसी से शेयर नहीं करूँगी, इसको अपने दिल में रखूँगी. या
अमित, ऐसा होता है कि जब हमारे साथ कुछ भी अब्यूज होता है, ठीक है, वो उम्र में पहले तो पता नहीं होता है, as I said, कि हुआ क्या है बोल के, ठीक है, एंड जब रियलाइज होता है कि इससे पेन मिल रहा है और बहुत अनकंफर्टेबल फील हो रहा है, तो कहीं ना कहीं वो अलर्टनेस आ जाती है कि इंसान के नजदीक हमें जाना ही नहीं है दोबारा कुछ भी करके. बट उसी इंसान को पब्लिकली फेस करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है क्योंकि वी नो उनकी सच्चाई क्या है, बट सेम टाइम पे वी कांट टेल टू एनीवन क्योंकि बहुत बार छोड़ो मेरा, मैं ये एरिया से हूँ, मेरा ऐसा हुआ बल्कि, बट इन नॉर्मल सोसाइटी में ये होता है और खास करके औरतें लोग या लड़के लोग नहीं बता पाते क्योंकि एक तरीके का शर्म भी रहता है कि मेरा, मैं ये बोलूँ कैसे, शर्म नॉट शर्म शर्म वाला, बट शर्म आती है उनको कि कैसे मैं ये सारी चीजें किसी को बोलूंगी और कैसे लोग एक्सेप्ट करेंगे, कोई सुनने के लिए भी रेडी, एक डर वो अंदर बैठा रहता है. स्टिल नाउ मेरे को भी एक डर है क्योंकि आई टोल्ड माय मॉम लॉन्ग बैक, लाइक जब मैं क्रांति में आई थी 2-3 साल के बाद आई टोल्ड माय मॉम, बट स्टिल नाउ हमको बहुत टाइम लग जाता है सुनने और समझने में, बट सेम टाइम पे जिनको हम बता रहे वो चीज एक्सेप्ट करने में उनको भी टाइम चला जाता है. और मेरे लिए भी डिफिकल्ट हो गया था उस टाइम पे कि मैं कैसे उस आदमी के नियर रहूं या उनसे मिलूं, मैं हमेशा अलग होती गई. और फिर मुझे ये पता था कि मैं ये सच्चाई मुझे पता है, किसी और को नहीं पता है, तो मैं खुद के अंदर ही खुद को दबा के रखूं और ये मुझे बाहर निकालना ही नहीं. और कहीं ना ये सारी चीजें हम बोलते हैं कि थोड़ा सा मेंटली इफेक्ट होता है, ये होता है, बट बहुत ज्यादा ही हमारे बॉडी पे भी इफेक्ट होता है क्योंकि लॉट्स ऑफ पेन एंड वो डर, वो सफरिंग, वो सारी चीजें हमारे बॉडी में स्टक हो जाती है एंड वी डोंट रियलाइज. और ये चीज हम किसी से शेयर भी नहीं कर सकते हैं और वी कांट से कि जो सामने वाला बंदा किया हुआ है उस गॉड नोज उसको क्या फील हुआ है क्या नहीं हुआ है, बट वो तो मजे में करके चले गए, बट सफर तो हम ही कर रहे थे ना. तो मैं वो खुद के अंदर ही दबा के रखी थी इतने टाइम क्योंकि आई कैन नॉट ट्रस्ट एनीवन ना. अभी भी मैं जो भी इतना सारा न्यूज देखती है वो कितनी बार लोग जो हम समाज वाले लोग हैं हम एक्सेप्ट ही नहीं कर पाते हैं कि ये चीज रियल है, ये चीज होता है और इसमें लड़की या लड़के की गलती नहीं होती, जो सामने वाला करता है उसको समझने में हम मतलब बहुत बार फेवर कर देते, बहुत बार नहीं कर दे करते हैं. तो ये अभी भी दुनिया में बहुत गड़बड़ है और ये हर जगह पे होता है. True, I totally agree. And जैसे तुमने एक बात बोला राइट, वो बहुत बहुत सही बात बोला कि कैसे इमेजिन कर ले कि जिस इंसान को मैं अपना पति बोलती हूँ या जिस लड़के को मैं अपना भाई बोलती हूँ या जिस लड़के को मैं अपना बेटा बोलती हूँ वो जाके ये सब चीज़ें कर लेगा, यू नो. एंड आई थिंक वो बहुत बड़ा इशू है. बहुत बार यू नो केसेस भी ऐसे आते हैं कि किसी लड़के ने जाके रेप कर दिया बट घर वाले मानने के लिए ही तैयार नहीं है कि उसको उस अग्री नहीं होते, उल्टा सपोर्ट करते हैं कि लड़की ने कुछ किया होगा या बच्ची है तो उसको ढंग से कपड़े पहनने चाहिए. कितनी सारी फालतू बातें होती हैं जो बिकॉज वो सिर्फ वो मानना नहीं चाहते, उस इंसान को उस रोल में देखना नहीं चाहते बिकॉज वो लोग डरते हैं कि अगर मैंने उस इंसान को उस रोल में एक्सेप्ट कर लिया तो मेरा प्यार, मेरा जो भी कुछ उसके साथ रिलेशन है, मेरे को सब कुछ चेंज करना पड़ेगा. तो मेरी मेंटल रियलिटी चेंज करने से बेटर है मैं सामने वाले को बोलूँ कि नहीं तुम गलत हो. इट्स अ बिग इशू. एंड डर किस बात का लगता है पता है, कि जब किसी के साथ ये हो रहा है एंड स्पेशली अ चाइल्ड जैसे तुमने बोला कि नहीं पता होता यार कि क्या हो रहा है एंड किसको बोले तो बोले क्या राइट, क्या बताए लाइक क्या हो रहा है. एंड लोग बोलेंगे नहीं, लोग तुम्हें ही बोल देंगे बच्चों को कि यू नो बहुत बार ऐसा होता है कि बच्चों को ही बोल देते नहीं तुम्हें कुछ पता नहीं, वो तो उनका प्यार दिखाने का नज़रिया है या ये है. सो इट्स वेरी सैडनिंग कि ये तुम्हारे साथ हुआ, क्रांति की और भी जो लड़कियां हैं उनके साथ, बहुत सारे लोगों के साथ हुआ एंड बहुत सारे लोगों के साथ, नॉट जस्ट पीपल फ्रॉम कमाटीपुरा, एज यू सेड इट इज़ हैपनिंग एवरीवेयर. US में मैंने कितने बार सुना है कि जो क्लोज रिलेटिव्स होते हैं वही कितने बार आपका अब्यूज़ कर लेते हैं. इट्स अ वेरी वेरी बिग इशू. वन ऑफ द थिंग्स की जो इसमें सोचने वाली चीज़ है कि एक तुमने बोला कि बच्चों को पता नहीं होता है, आज तुम जब उस दौर से गुजर चुके हो, व्हाट डू यू थिंक दैट यू विल एडवाइज समवन दैट इज़ गोइंग थ्रू दिस कि
अगर उनके साथ हो रहा है और ये अगर वो सुन रहे हैं या वीडियो वो देखते हैं, क्या करना चाहिए उनको? So, अगर उनके साथ हो रहा है तो डेफिनेटली लाइक दे ऑलरेडी नो कि ये उनके साथ गलत हो रहा है, तो उनको ऑब्वियसली उनको कोई सपोर्ट की जरूरत है उस टाइम पे. एंड सबसे बड़ा सपोर्ट ये सारी चीजों में नोबडी विल कम एंड तुमको हक करेगा या तुमको समझेगा ये वो, ऐसे सब सिचुएशन में तुम ही सबसे बड़ा एक खुद के लिए सपोर्ट होते आई वुड से लाइक. और तुम्हारे साथ अगर ये चीज हो रहा भी है या हो भी चुका है तो जस्ट रिमेम्बर, ये याद रखने के लिए कि हम खुद को ही सपोर्ट कर सकते हैं और खुद को ही हमें सबसे ज्यादा, ठीक है हम एक्सपेक्ट करते हैं कि हम सामने वाले इंसान को माफ कर दे या वो सारी चीजों को समझ ले, बट सबसे ज्यादा खुद को माफ करना, क्योंकि हमारे अंदर खुद को लेके भी बहुत गुस्सा रहता है कि कैसे मैं किसी से बात नहीं की है, कैसे मैं भागी नहीं है, कैसे मैं वो मतलब रोका क्यों नहीं मैंने, ये गुस्सा खुद के अंदर भी खुद के लिए रहता है. बट खुद को समझ के लेना और खुद को ये समझाना कि जो कुछ भी हुआ ठीक है या हो रहा है, इस चीज में मेरी कोई गलती नहीं है, क्योंकि हमें समाज हमेशा यही दिखाता रहता है कि ये सारी चीजें हुई है क्योंकि तुम्हारी गलती है. पहली बात तो तुम लड़की हो, सेकंड चीज तुम ये एरिया में रहते हो या तुम यहाँ जा रही हो या तुम लड़कों से बात कर रहे हो या तुमने कपड़े पहने हैं, ये सब हमें ही पॉइंट करते हैं कि हमने किया है, हमारी गलती है. टू रियलाइज कि ये सारी चीजें हमारी गलती बिल्कुल भी नहीं है, हम सबको राइट है कि हमें कैसा जीना है, कैसा रहना है, सब कुछ हम कर सकते हैं. तो ये चीज पहले एक्सेप्ट करना कि जो भी चीज है, जो भी हो रहा है, मैं खुद के साथ हूँ. आई डोंट नीड लाइक, ऑब्वियसली चाहिए रहते हैं लोग, बट सबसे पहले तुम खुद के लिए कैसे खुद के लिए स्टैंड करना जरूरी होता है. मतलब कैसे कोई खुद के लिए स्टैंड कर सकता है? खुद को पहले तो खुद को पहले रियलाइज कराना कि जो चीजें हुई है इसमें इट्स नॉट योर फॉल्ट, ये चीज होना था, ये चीज हुआ है, इस चीज से व्हाट यू रियलाइज और क्या चीज तुम आगे फॉरवर्ड कर सकते हैं, हाउ बिग मतलब वो इतना ज्यादा तुमको टॉर्चर हुआ, इतना सारा सफरिंग गया हुआ है, तो सबसे पहले तुम खुद को कैसे मेंटली तुम खुद को कैसे सपोर्ट कर सकते हो, क्योंकि इससे सबसे ज्यादा हमें हमारे मेंटेलिटी में बहुत ज्यादा मतलब बहुत ज्यादा ट्रॉमा ट्रिगर होने लग जाते हैं और ट्रॉमा आने लग जाते हैं, तो कैसे ये सारे चीजें हील हो सकती है. डेफिनेटली मेडिटेशन से हील होता है, तुम व्हेन यू टॉक अबाउट दैट तब तो उससे हील होता है, व्हेन यू क्या बोलते हैं थेरेपी के पास जाओगे तब हील होता है, या फ्रेंड्स या फैमिली के साथ जिसके साथ कंफर्टेबल हो, ये सारी चीजों से हील होता है. तुम ये चीज में ये जो भी हुआ है, अब्यूज हुआ है, रेप हुआ है, पहले खुद को कंफर्टेबल फील कराओ कि ये हो चुका है, लाइक तुम्हारी गलती थी, जाओ फटाक से पास में जाओ एंड या नहीं कुछ भी नहीं, लाइक एक्सेप्ट दैट चीज. एंड ये सारी चीजों को लेके पहले एक्सेप्ट करना बहुत जरूरी है. एंड अभी किसी के साथ भी होगा तो आई वुड से कि आई डोंट नो लाइक इट्स वी ऑल लाइक हम सब ये सारी चीजें पे फील किए हैं एंड कहीं ना कहीं हमारे साथ जो चीज भी होता है ना वो हमें कुछ ना कुछ रियलाइज कराता है. बट अब्यूज और रेप के लिए आई गेस सबसे ज्यादा चीज यही हमें सिखाता है कि फॉरगिवनेस कितना हाई लेवल पे है, जो तुम्हारे साथ इतना ज्यादा चीज बुरा कर सकता है, कैसे तुम उसको फॉरगिव कर सकते हो बोल के. मुझे यही रियलाइज होता है कि सबसे ज्यादा दुख और सबसे ज्यादा पेन किसी चीज से होता है एंड तुम वो इंसान को क्यों नहीं करना है, क्यों नहीं करना. जनरल एक नोशन होता है, कि उसने मुझे तकलीफ पहुंचाया, मैं उसके लिए सब कुछ बुरा चाहती हूँ. तुम्हारा जर्नी कैसा रहा? बिकॉज आई रेड कि यू इन वन ऑफ द इंटरव्यूज तुमने मेंशन किया कि यू हैव फॉरगिवन योर स्टेप डैड फॉर व्हाट ही डिड. इट वाज अ जर्नी, तो वो जर्नी कैसा रहा? कैसे इनिशियल फेज में गुस्से से फॉरगिवनेस तक का जर्नी कैसा रहा? आई वुड से Still now, forgiveness नहीं हुआ है, ठीक है. लाइक वो एक जर्नी है, ये वाली जर्नी एक अलग ही होती है, ठीक है. फॉरगिव कर देना बोलना बहुत आसान होता है, लेट गो करना बोलना बहुत आसान होता है, बट ये रियलिटी में बहुत पूरा तुम जब से ये चीजें रियलाइज किए तब से लेके एंड तक का इट्स अ जर्नी, क्योंकि कभी भी वो चीजें मोमेंट ट्रिगर होती है, इमोशंस हाई होने लग जाते हैं एंड यू डोंट नो हाउ टू रिएक्ट और क्या करना चाहिए बोल के. तो फॉरगिव ये हमें करना इसीलिए सबसे ज्यादा जरूरी है और इट टेक अ लॉट ऑफ टाइम, क्योंकि जब मेरे को ये सब चीजें रियलाइज हुआ, जब मैंने खुद से पहली बार मुंह खोल के बात किया था ना, आई वॉज लाइक बहुत ज्यादा एंगर था मेरे अंदर और बहुत ज्यादा पेन था,
मुझे था कि कभी मेरा बाप मिलेगा मेरा अंकल मिलेगा तो डेफिनेटली मैं जाके पूछूंगी कि ये क्यों किया है। मैं बोला था सिर्फ पूछेगी जरूरी है लाइक आई एम किडिंग थप्पड़ डेफिनेटली मारने का था उस टाइम पे या लेकिन टाइम के साथ आई रियलाइज कि जितनी बार वो चीजें मैं याद करती हूँ कि उतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग मेरा ट्रॉमा मेरे को ट्रिगर करता रहता है ठीक है। और मैं जितना और फॉरगिवनेस का पहला स्टेप ये होता है कि लाइक तुम वो चीज को एक्सेप्ट कर भी रहे हो ना करने के बाद कि फॉरगिव ऐसे कर सकते हैं कि हम करने लगेंगे भी ना उनको तो हम कहीं ना कहीं वो बॉडी से पेन धीरे धीरे रिलीव होने लग जाता है कहीं ना कहीं वो सारी जो इमेजेस है वो कहीं ना कहीं लाइक आई डोंट नो हाउ टू से इट लाइक टू बी ऑनेस्ट क्योंकि हमारे अंदर वो सारी पेन और सफरिंग जो जमा है ना वो हम इंसान को जब तक माफ नहीं कर पाते हैं ना तब तक वो नहीं जाएगा और माफ करने से सामने वाले इंसान का कुछ फायदा नहीं हो रहा बल्कि हमारा फायदा हो रहा है क्योंकि हम वो चीजें लेके पूरी जिंदगी नहीं जी सकते वो गुस्सा लेके मैं पूरी जिंदगी एक इंसान को लेके मैं पूरी जिंदगी गुस्से में नहीं रह सकती हूँ। हम नॉर्मली अपने दोस्तों से झगड़ा करते कितना एक घंटा या एक साल ज्यादा से ज्यादा दूर रह सकते बट हम कहीं ना कहीं उनको माफ कर देते। सेम चीज अब्यूज का है पेन है सब कुछ है बट धीरे धीरे स्टेप लेना है कि थोड़ा सा माफ किया ज्यादा नहीं कि मैंने माफ ही माफ कर दिया है बोल के बट धीरे धीरे वो माफ होगा क्योंकि हमें पता है कि इससे कहीं ना कहीं वो पेन और सफरिंग हमारे बॉडी से ही निकलेगा कहीं अपने आप नहीं निकल जाता। ये मेडिटेशन से और थेरेपी से ही मैं रियलाइज करी हूँ। वो भी एक जर्नी होता है कि जब आप वो कहते हैं ना कि एक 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 थॉट है समवेयर अराउंड कि होल्डिंग अ ग्रज इज लाइक होल्डिंग थॉर्न्स इन योर हैंड एंड जस्ट क्रशिंग इट। किसी और का कुछ बिगड़ नहीं रहा है बट तुम्हारा ही बहुत कुछ यू नो हानि तुम्हें ही पहुँच रही है तुम्हारे ही प्रॉब्लम्स आ रहे हैं एंड दैट्स वेरी वेल सेड एंड आई थिंक फॉर अ लॉट ऑफ पीपल लिसनिंग टू दिस ये जैसे शीतल ने कहा कि it would be very tough to do it and it is a journey even you are still doing it you are on that journey and I think yeah but us journey pe niklo I think wo jaise tumne bola ki wo jis kisi ke sath bhi just not just in this circumstance but koi bhi circumstance mein jab aapko kisi ke prati bahut zyada gussa hai धीरे धीरे वो एवरी डे जैसे तुमने बोला कि वो बार बार वो गुस्सा तुम्हें उस मोमेंट पे लेके जाएगा जब वो चीज़ तुम्हारे साथ हुई एंड वो इमोशंस वो ट्रॉमा किसके दिमाग में चल रहा है वो इमोशंस किसके बॉडी में फील हो रहे हैं तुम्हारे ही राइट। सो फॉरगिवनेस इज़ अ जर्नी एंड पीपल शुड ट्राई टू गेट ऑन टू इट बिकॉज इट विल हेल्प देम। थेरेपी के बारे में तुमने कहा राइट सो let's talk about that कि क्रांति में first of all जब तुम क्रांति में आए right क्रांति का journey कैसा रहा and मैं क्रांति जैसी ही बोला you had a beautiful smile। क्रांति definitely मेरी life बहुत ज़्यादा change की है like क्रांति से पहले I was like totally different person बिल्कुल बहुत ज़्यादा but right now इतना like इतना कुछ चेंजेस किया है क्रांति ने मेरे लाइफ में लाइक आई कांट लाइक मेरे अंदर इतना ज्यादा क्रांति को लेकर ग्रेटिट्यूड है लाइक अगर मेरे लाइफ में सबसे ज्यादा ब्यूटीफुल चीज हुई है तो वो क्रांति है उसके अलावा कुछ नहीं है लाइक है ऑब्वियसली लेकिन क्रांति फर्स्ट है। एंड जब मैं क्रांति में आई एज यू सेड लाइक अर्लियर की क्रांति में आके पहली बार मुझे पूछा गया लाइक व्हाट यू वांटेड टू डू और तुम्हारे ड्रीम्स क्या है एंड यहाँ पे ये सारी चीजें करनी होगी तुमको पढ़ाई करनी होगी तुमको अपने करियर के लिए तुमको सपोर्ट मिलेगा तो मेरे लिए ऐसा हो गया था कि मैं जन्नत में आ गई मैं कहाँ आ गई जहाँ पे मुझे ये पूछा जा रहा है। एंड टू बी ऑनेस्ट लाइक कमिंग फ्रॉम दिस बैकग्राउंड और उसके बाद मैं इतने अलग अलग हॉस्टलों में रही हूँ और बहुत सारी चीजें जो भी मैंने सफर किया है उसके बाद कोई तुम्हारी लाइफ में आना और तुमसे ये पूछना ये बहुत बड़ी बात है। एंड सेकंड चीज जो भी तुमने सफर किया है उसके लिए कैसे तुम हील हो सकते हो बोल के वो तुमको चीज लाके थाली में देना थेरेपिस्ट लाके देना मेडिटेशन लाके देना एंड देन ट्रैवलिंग तो सबसे ज्यादा क्रांति का सबसे ज्यादा हीलिंग चीज है क्योंकि ट्रैवल जब हम करते हैं क्रांति का तो वी ऑल गर्ल्स आर टुगेदर जहाँ पे वी शेयर आर मतलब हम सब लोग अपनी स्टोरी एक साथ शेयर करते हैं एंड एक दूसरे से पावर मिलता है हमें वो स्ट्रेंथ मिलता है कि कैसे हम सब
लड़कियां इतनी ज्यादा स्ट्रांग है जो भी कुछ हमने देखा है, बट ट्रैवल के थ्रू हमें एक साथ टाइम मिलता है कि हम एक साथ मिलते हैं सब लड़कियां, और तब हमें वो स्ट्रेंथ मिलता है. तो डेफिनेटली ये सारी चीजें मेरे लिए बहुत ज्यादा, मैं लकी हूँ इस चीज के लिए. एंड थेरेपी में तो लाइक इट टेक्स बहुत ज्यादा टाइम. जब पहली बार ये चीज को लाइक नॉर्मली थेरेपी ऐसा होता है कि तुम रियलाइज करते हो कि इस चीज के बारे में तुम्हें बात करना है, ये सबसे बड़ी, क्योंकि बहुत सारी चीजें हमारे थॉट में होती है कि हम डिनाई कर देते कि इस चीज के बारे में हमें बात ही नहीं करना है. जैसे मैंने अब्यूज तो बोला, इस बारे में मुझे रियलाइज ही नहीं करना है, मुझे ये है ही नहीं मेरे साथ. तो बहुत सारे छोटे मोटे ट्रॉमास या अलग अलग तरीके का अब्यूज या डिस्क्रिमिनेशन हम कहीं ना कहीं थॉट में रख देते कि ये एग्जिस्ट ही नहीं करता है और इस बारे में बात ही नहीं करना है. बट तुम थेरेपी के थ्रू रियलाइज करते हो कि हाँ चलो अब ये स्पेस बहुत सेफ है, इस बारे में मैं यहाँ पे बात कर सकती हूँ. देयर इज नो वन टू जज. लाइक नॉर्मली अगर हम किसी को बोलते तो फटाक से दिमाग में आता है ये जज करेगा, ये बोलेगा या वो बोलेगा, ये करेगा. बट थेरेपिस्ट के सामने ऑब्वियसली वो जज कर रहे होगे कि नहीं, वी डोंट नो. बट वहां पे वो रिएक्ट नहीं करते हमारे साथ. वी हैव सेफ, लाइक एग्जैक्टली सेफ स्पेस है और मुझे इतना ट्रस्ट है कि मैं इनके साथ जो भी बात करूंगी वो इस दरवाजे के बाहर नहीं जाएंगे. एंड उस बात करने के बाद लाइक जब हम धीरे धीरे अपने लाइफ स्टोरी उनके सामने खोलने लग जाते तो बहुत ज्यादा रियलाइज होता है कि सारी चीजें हम ही दबा के रखे हैं और सारी चीजें हमें ही माफ करनी है और हमें ही ये, जैसे मैं मेजरली थेरेपी से यही होता है कि तुम एक्सेप्ट करो कैसे इसको पकड़ के साथ में होल्ड करके भी तुम अपनी लाइफ कैसे जर्नी आगे लेके जा सकते हो. क्योंकि ये चीज, कोई भी चीज जो भी तुम्हारे साथ होता है वो ऐसे हाथों से निकल के नहीं जाती है, वो तुम्हारे साथ ही रहेगी और उसके साथ तुम कैसे और ताकतवर बन के आगे चल सकते हो बोल के. क्योंकि तुमने वो चीज को, कोई भी चीज, डिस्क्रिमिनेशन हो गया, कोई भी चीज को तुमने फेस किया है, वो फेस करके तुम भागे नहीं हो, तुम कहीं पे लाइक खुद को हार्म नहीं किए हो. हार्म भी किए होगे तो उस टाइम पे किए होगे, बट तुमने ये सोचा नहीं है कि तुमको नहीं करना. तो तुमने उसी टाइम पे फर्स्ट स्ट्रेंथ, मतलब फर्स्ट स्टेप ले चुका है कि तुम इसको फेस करना चाहोगे, तुम्हारे अंदर ताकत है उतनी. सो एज आई सेड कि बहुत सारी चीजें रियलाइज हो रहे थे. जब मैं स्कूल में थी तो स्कूल में भी मेरे साथ डिस्क्रिमिनेशन होता था और मुझे ऐसा लगता था कि, और मेरे अंदर इतना ज्यादा एंगर था. लाइक फर्स्ट ऑफ ऑल आई शेयर अबाउट दिस ऑल्सो, लाइक लॉट ऑफ एंगर टूवर्ड्स माई मॉम. लाइक उनकी वजह से मेरी स्टडी नहीं हुई है, उनकी वजह से आई गॉट अब्यूज, उनकी वजह से मैं ये एरिया से बिलोंग करती हूँ, उनकी वजह से लाइक बहुत सारी चीजें उनके वजह से, ऐसा मैं सोचती थी. ठीक है, ये सारी चीजें, ये थॉट मेरे अंदर थे इतने सारे. बट थेरेपी करने के बाद आई रियलाइज कि उनके वजह से नहीं है, लाइक शी इज जस्ट मदर. लाइक उनके वजह से ये कैसे रियलाइजेशन, ये कैसे रियलाइजेशन आया? इट्स लाइक बात करने से. एंड क्रांति में बहुत सारा एक्टिविटीज होते थे. क्रांति का अलग स्कूल है जहाँ पे हमें अलग अलग, लाइक क्रांति का नॉर्मल एजुकेशन नहीं बट अलग स्कूल है. तो उसमें भी रियलाइज कराना कि सेक्स वर्कर के काम या बार डांसर के काम या मदर का, कभी कुछ कुछ अलग टॉपिक होते हैं जहाँ पे तुम वर्कशॉप अटेंड करते हो, सेशन अटेंड करते हो, या मेडिटेशन. मेडिटेशन से सबसे ज्यादा रियलाइज होता है कि ये सारी चीजें, इट धीरे धीरे ये चीजें समझ में आती है. और जब तुम सेम जो तुम्हारे साथ हुआ है तुम उस दूसरे पर्सन से भी मिलते हो, जब उसकी स्टोरी जानते हो, उसको समझते हो कि कैसे वो फेस किए, तब रियलाइज होता है अरे ये भी चीज थी, ऐसा मैं क्यों इतना सारा चीजें लेके अपने शोल्डर पे चल रही हूँ, क्यों. एंड सेम चीज स्टिल नाउ आई वुड से कि मेरी मम्मी के लिए मेरे को आई हैव एंगर थोड़ा बहुत, कहीं ना कहीं वो बुरा लगता है. नॉट एंगर, लाइक सैडनेस स्टिल इज देयर, और सैडनेस निकल नहीं जाता है. वो बुरा लगेगा कि मेरे साथ ऐसा हुआ, क्यों हुआ, अभी ठीक है हो गया, अब कैसे उस चीज को लेके मैं चलूं आगे. नहीं, आई थिंक यू समड इट अप वेरी वेल कि ये एक जर्नी है, लाइक एनी थिंग इन लाइफ. एंड यू नो, लाइक हम लोग ये सोचते हैं किसी इशू को हम लोग इतने सालों तक अपने कंधों पे लेके चलते हैं, और हम लोग सोचते हैं कि बस एक थेरेपी सेशन हो जाए या एक मेडिटेशन सेशन हो जाए, एक से नहीं होगा. एंड उसकी उस पर नंबर भी नहीं रख सकते हम लोग, राइट? लाइक इट्स अ जर्नी. एंड आई थिंक धीरे धीरे होगा, एंड कोई आपको नहीं बता सकता कि कौन से नंबर पे जाके या कौन सा वो सेशन होगा जो इट विल ट्रिगर एवरीथिंग एंड सॉर्ट एवरीथिंग आउट फॉर यू. बट एनी वन हु इज गोइंग थ्रू सच इशूज, थेरेपी, मेडिटेशन, सपोर्ट ग्रुप. आई थिंक वट आई लव्ड अबाउट क्रांति एंड जो पूरा उसका सेट एंड सेटिंग है इज, you guys just have all the girls hanging out
शेयरिंग स्टोरीज, लर्निंग, वो सिस्टरहुड, यू नो. मैं जब क्रांति को सर्च कर रहा था, द ओनली थिंग, द थिंग दैट वॉज वेरी एविडेंट वॉज वो सिस्टरहुड. वो यू नो, एक वीडियोज में भी आप लोग जो एक साथ एक दूसरे के साथ घूम रहे हैं, बातें कर रहे हैं, जो सेंस ऑफ कम्फर्ट मैंने नोटिस किया विथ एवरी गर्ल इन दैट स्टेइंग इन क्रांति, वॉज आई वॉज एनवियस कि ऐसे सेटिंग में मैं क्यों नहीं रहा कि मेरे सब दोस्त, यू नो, इतना लेवल ऑफ कम्फर्ट एंड इतना लेवल ऑफ प्यार एंड सिस्टरहुड इन दैट जोन. सो वट हैज़ बीन योर एक्सपीरियंस वेन इट कम्स टू, लेट्स से, टॉकिंग अबाउट सिस्टरहुड एट क्रांति? सबसे स्ट्रॉन्ग हम सब क्रांति की लड़की लोग में ये है कि एज आई सेड कि हम वी ऑल हैव सीन अ लॉट ऑफ थिंग इन आवर लाइफ, बहुत ज्यादा चीजें देखे हैं और हम सब लड़कियों ने कभी हार नहीं माने, कभी भी नहीं. एंड ऑब्वियसली देयर वाज अ लाइक मोमेंट इन आवर लाइफ कि जहां पे ऐसा लग रहा सब गिव अप करने का मन करता था, बट हम कभी गिव अप नहीं किए, कोई भी लड़की गिव अप नहीं करी. ऑब्वियसली जब भी हम लोग एक साथ लाइक जब भी सबकी छुट्टी होती है तो हम सब लोग को ट्रैवल के थ्रू ही इकट्ठा हम लोग हो पाते हैं, और हम लोग क्रांति इवन डू परफॉर्मेंस, थिएटर परफॉर्मेंस वेयर वी डू लाइक शेयर आवर स्टोरी, हमारी जर्नी जो रही है फ्रॉम चाइल्डहुड टू लाइक सबकी एक एक स्टोरी, एक एक सीन लेके हमने पूरा प्ले बनाया है जहाँ पे हम रेड लाइट एरिया के बारे में दिखाते हैं और कैसे समाज हमें दिखाता है, एंड इवन जो भी स्ट्रगल हमने देखे हैं अपने लाइफ में, आज हम क्या है और हम क्या कर रहे हैं. तो उस टाइम पे वो जर्नी के टाइम पे जब सब लड़की अपनी स्टोरी शेयर करती है तो इट गेट वेरी पावरफुल, बहुत ज्यादा इमोशंस आते हैं, बहुत ज्यादा लव, सबसे ज्यादा केयर एंड सपोर्ट सबसे ज्यादा फील होता है. एंड होते हैं अप एंड डाउन होते रहते क्रांति की गर्ल्स के एक दूसरे के साथ, बट स्टिल नाउ लाइक वी नो कि कुछ भी हो जाए वी आर होल्डिंग ईच अदर्स हैंड, तो वो ज्यादा पावरफुल है. एंड या No, as I said at the start, I think वही जो मैंने सिस्टरहुड देखा, मैंने और मैंने कुछ वीडियोज़ देखे उसमें आप लोग इतने इतने सब एकदम यू नो लाइक वो माहौल ही बड़ा मुझे प्यारा लगा. सो आई लाइक डेफिनेटली हैव टू आस्क यू अबाउट योर एक्सपीरियंस ओवर देयर. और एक चीज़ जो तुमने तुम्हारे कॉन्वर्सेशन में पहले मैंशन की वो बड़ी ही अच्छी थी कि एक कहते हैं ना कि जब आप किसी प्रॉब्लम से गुजर रहे हो एंड आपको लगता है कि ये सिर्फ मेरे साथ ही हो रहा है एंड यू फील लोनली एंड यू नो, बट क्रांति के थ्रू आपको वो लड़कियां मिली, वो लोग मिले जो उसी जर्नी से गुजर चुके हैं या गुजर रहे हैं, एंड यू फाइंड योर कंपेनियंस एंड थ्रू बीइंग टुगेदर डू यू थिंक द होल थिंग ऑफ स्टेइंग टुगेदर एंड बीइंग इन वन स्पेस हैज एक्सेलरेटेड द हीलिंग प्रोसेस फॉर ऑल द गर्ल्स एट क्रांति? डेफिनेटली यस, क्योंकि वी ऑल हैव सीन लाइक सब चीज हम लोग ने जो भी देखा है, सफर किया है, चाहे वो एरिया में हो या हम नॉर्मल सोसाइटी में हो, जो भी सो कॉल्ड नॉर्मल, तो जो भी एरिया में हमने सबने फेस किया है, और हमें पता है वो सारी पेन और सफरिंग, हमें सब पता है, और हम एक दूसरे को सपोर्ट करते खड़े रहना एक दूसरे के लिए, तो वो ऑब्वियसली बहुत ज्यादा एसिड है. एंड मुझे आई नो कि अगर मुझे अभी बुरा लग रहा है, अभी सैडनेस है मेरे अंदर, तो आई नो किसके साथ मुझे बात करना है, आई नो कौन है. एंड क्रांति में आने के बाद इट्स नॉट ओनली क्रांति की गर्ल, आई मेट अ लॉट ऑफ पीपल जिनको लाइक इवन जब भी हम ट्रैवल करते हैं, जब भी परफॉर्मेंस करते हैं, कहीं ना कोई इवन हमारी स्टोरी से इंस्पायर होकर एक वर्ड क्यों ना हो बोल जाता है, इवन आई गॉट लाइक मुझे भी अब्यूज हुआ है या मेरा भी डिस्क्रिमिनेशन हुआ है या तुम्हारे थॉट हमारे थॉट सेम है, तो उससे और ताकत मिलती है, क्योंकि क्रांति की गर्ल्स तो होल्ड करके है ही हमारे साथ, बट जब ऑडियंस के हमें रिएक्शन मिलते हैं कि उन्होंने भी सेम चीज सफर किया है और वो भी सेम चीज वो भी उनके अंदर भी उतना पावर है, तो कहीं ना कहीं वो पावर एक्सचेंज होता है, वो एनर्जी एक्सचेंज होता है, और
तो आई गेस जो जिन्होंने भी ये सारी चीजें फेस की है, नॉट इवन जस्ट लिविंग इन रेड लाइट एरिया, बट अब्यूज हो गया, डिस्क्रिमिनेशन हो गया, आजकल कितने सारे अलग अलग तरीके का डिस्क्रिमिनेशन हम फेस कर रहे हैं, रेसिज्म हो गया, रिलीजन को लेके हो गया, फिर जो भी चीज को लेके हो गया, हम सब कहीं ना कहीं से अपने अपने लाइफ में स्ट्रगल किसी ना किसी चीज को लेके कर रहे हैं, बट स्टिल वी आर स्टैंडिंग, स्टिल वी आर नॉट गिविंग अप, और स्टिल कहीं ना कहीं वो जो पावर, वो स्ट्रेंथ कहीं ना कहीं हमें एक दूसरे से पास होती रहती है. तो क्रांति भी है, क्रांति के स्टाफ भी है, एंड इवन बहुत सारे जितने लोगों को भी हम मिले हैं अपने जर्नी में, वो सब भी हमारे साथ खड़े हैं और हमें वो पावर दे रहे हैं और वो स्ट्रेंथ दे रहे हैं. Thank you for making to the end of this video. This was the part one of the conversation that I had with Sheetal Chen. Part two of the conversation will be released on YouTube next week. But if you cannot hold your horses and you want to still continue the listening to the conversation that I had with Sheetal, definitely go and check out the audio version of it. The full episode has been released on all the major podcast platforms, Google Podcasts, Apple Podcasts, Spotify. So go ahead and continue your journey. With that, you are listening to Wish I Knew That Before. This is Amit Pandey. See you next time.